अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास आई थी जीएमसी, जिसके टाइमिंग कवर में से साउंड आ रहा था। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कि इसमें फ़ॉल्ट क्या है। अभी इसका हमने टाइमिंग कवर खोला है तो ये देखिए, ये चेन बिल्कुल लूज़ पड़ी है, ठीक है। ये टूट गया है, इस वजह से इसका साउंड आ रहा है।